दोस्तों वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे पास जो जेब जुगवार 3900 का साउंड बार है दोस्तों, उसका मैं साउंड टेस्ट और आपका लॉन्ग टर्म रिव्यू देने वाला हूं। इसको मैंने दिसंबर 2021 में ख़रीदा था, मतलब 1.5 साल से भी ज़्यादा हो गया है। ये साउंड बार का सबवूफर है, ये जेब्रोनिक्स कंपनी के 3900। इसको मैं रेगुलर यूज करता हूँ, अपनी टीवी के साथ चलाता हूँ, मस्त सॉन्ग सुनता हूँ इससे। ठीक है, तो आपको बताऊँगा कि इसका कैसा रिव्यू रहा, अभी तक कैसा चल रहा है नहीं चल रहा है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, सब बताएंगे इसमें। मेरे पास 250 इंच का टीवी है, उसके साथ मैं ये साउंड बार चलाता हूँ। साउंड टीवी का भी बढ़िया है, लेकिन जो बेस है ना वो आपको साउंड बार में मिलेगा। ये साउंड बार सबसे मैंने कम दाम में ख़रीदा था, और ये इसको लगभग 4,500 के आसपास में ख़रीदा था दोस्तों मैंने इसको। ठीक है, ये रहा इसका सबवूफर जेब्रोनिक्स, और ये रहा आपका साउंड बार। इसको मैं नीचे रखा हूँ। ठीक है, सॉरी फॉर द मेस। इसको मैं टीवी से ब्लूटूथ की कनेक्शन चलाता हूँ दोस्तों। इसको HDMI में थोड़ा प्रॉब्लम करता है, बीच बीच में अटक जाता है, मतलब डिस्कनेक्ट हो जाता है। इस कारण से मैं ब्लूटूथ से ही चलाता हूँ। इसका यही एक ड्रॉबैक था, बाकी आपको पॉजिटिव बताते हैं। ये इसको लिए मुझे 1.5 साल से ज़्यादा हो गया है, दिसंबर 2021 में लिया था। अभी तक इसमें कोई भी प्रॉब्लम, मतलब फेलियर नहीं आया अभी तक मस्त चल रहा है। बस एक ही प्रॉब्लम था, आपको HDMI से थोड़ा डिस्टर्ब करता है इस टीवी से। ये एसर कंपनी की टीवी है। ठीक है, H सीरीज वाली है, 50 इंच का 4K टीवी। तो उसके साथ ये मस्त चलता है। अभी आपको साउंड टेस्ट भी करके दिखाएंगे। एक जो आती है नॉर्मल दोस्तों, सिर्फ साउंड बार विदाउट सबवूफर, तो उसमें क्या है ना, इतना ज़्यादा आपको बेस नहीं आता है, मतलब वो मज़ा नहीं आता है। इसके साथ बड़ा टीवी है मेरे पास, तो मस्त इसे मूवी लगा देते हैं, गाना लगाते हैं, मस्त लगता है एकदम। तो अगर आपके पास खरीदना चाहते हैं, तो अगर कुछ नहीं है आपके पास, ठीक है, सिर्फ टीवी है, तो आप इस तरह के साउंड बार को खरीद सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त साउंड बार है। मैं तो काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ, आप भी खरीद सकते हैं इसको। चलिए अब साउंड टेस्ट कर लेते हैं और दिखाते हैं कैसा चल रहा है आपका मेरा साउंड बार आफ्टर 1.5 ईयर के बाद में। तो इसको मैंने बेस क्या है फुल कर दिया है। बास जो है दोस्तों, इसका बास देखिए, स्क्रीन दिखा रहा है 5 में किया है। साउंड भी मैं मैक्सिमम कर दूंगा, इसका 30 तक जाता है, 31 तक। इसका क्लिक क्लिक आवाज़ करता है, मेनली 31 तक जाता है। और यहाँ देखिए ऑन हो जाएगा तो मस्त चलेगा। सुनिए साउंड, अगर हेडफोन लगा लिए तो आपको अच्छा सुनाई मिलेगा। चलाते हैं इसको, देखिए। दोस्तों मैं दूसरी सॉन्ग नहीं चला सकता, जैसे आप सुनते हैं हिंदी सॉन्ग, इंग्लिश सॉन्ग या भोजपुरी सॉन्ग, क्योंकि उस पर कॉपीराइट आ जाएगा। इस वीडियो में कॉपीराइट नहीं है, इस कारण से मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आपको इसमें जब मैक्सिमम बास जो आ रहा था, इससे में दिखाते हैं जिसमें ज़्यादा लोग सुनते हैं। दोस्तों इसका बास बहुत बढ़िया है। मेरा खिड़की भी का दरवाज़ा भी थोड़ा थोड़ा खड़खड़ाने लगता है। तो यही रहा वीडियो दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? बहुत ही बढ़िया है साउंड बार। देखिए आपके पास जो रहता है ना, उसका आपका हायर वर्जन ही आपको पसंद आता है। तो अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, तो आपको ये साउंड बार आपको बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। अगर आपके पास यही है, मतलब साउंड बार है, सब ऊपर नहीं है, फिर साउंड बार ये वाला खरीदेंगे तो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। मतलब आपको थोड़ा ज़्यादा अब वर्जन में जाना पड़ेगा। ये जेब्रोनिक्स C900 80 वाट का साउंड बार विथ सबवूफर है, 40-40 वाट के दोनों हैं। ठीक है ना, तो ये
दिखा दिया आपको। तो यही है दोस्तों वीडियो, कैसा लगा कमेंट करिए, कोई डाउट हो तो कमेंट करिए दोस्तों। वीडियो देखने का धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू सो मच।